हेलो फ्रेंड्स, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ कमेंट्स के बारे में। ठीक है, कुछ कमेंट्स आए हैं, रिपीटेड कमेंट्स है हमारे यूट्यूब के वीडियोस पे, तो उस कमेंट के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो टोटल 4 से 5 कमेंट के ऊपर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहला कमेंट हमारा क्या है, टाइपिंग टेस्ट सॉफ्टवेयर पर होगा क्या? तो ऑब्वियसली टाइपिंग टेस्ट जो है आपका सॉफ्टवेयर पर होगा। ठीक है, उनका एक कस्टम सॉफ्टवेयर होगा, उसके ऊपर ही आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। जिस तरीके से एनवीएस का टाइपिंग टेस्ट हुआ है और वहां पे बैक स्पेस अलाउड था, ठीक है, आप बैक जा सकते हो। ठीक है, तो केवीएस का जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वो भी सॉफ्टवेयर पर होगा, उनका कस्टम मेड सॉफ्टवेयर होगा और वहां पे आपको जो है बैक स्पेस अलाउड होगा। ठीक है, तो सेकंड कमेंट के हम लोग बात कर रहे हैं, टाइपिंग टेस्ट और सीपीटी एक ही दिन होगा क्या और समय कितना मिलेगा? ठीक है, तो टाइपिंग टेस्ट और सीपीटी जो है आपका एक ही दिन होगा, अलग अलग दिन नहीं होगा, एक ही दिन होगा, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट जो होता है मात्र 10 मिनट का होता है। ठीक है, 10 मिनट का समय मिलेगा आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए और सीपीटी के लिए आपको 45 मिनट्स का समय यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट कमेंट की हम लोग बात करते हैं। नेक्स्ट कमेंट हमारा यह है कि सीपीटी में कितने क्वेश्चंस होंगे? तो सीपीटी में आपको तकरीबन 10 से 15 क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, 10 क्वेश्चन यहाँ पे आपको सीपीटी में देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ इससे पहले जितने भी सीपीटी एग्जाम हुए हैं तो वहां पे भी आपको 10 से 12 क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 10 क्वेश्चन आपको यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। ठीक है, जो 10 क्वेश्चन होंगे आपके एमएस वर्ड, एमएस पावर पॉइंट, एमएस एक्सेल, इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन बनेंगे। ठीक है, एमएस एक्सेस पूछने के चांसेस थोड़े कम है, बट उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, वो भी वीडियोस आप देख सकते हो। बट सीपीटी में आपको मैक्सिमम यहाँ पे 10 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो अलग अलग कैटेगरी के ऊपर होंगे, यानी अलग अलग टॉपिक के ऊपर होंगे, चाहे वो एमएस वर्ड हो, एमएस पावर पॉइंट हो या एमएस एक्सेल हो, जीमेल या इंटरनेट से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट कमेंट को हम लोग बात करते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और स्किल टेस्ट एक ही दिन होगा क्या? ठीक है, तो स्किल टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है एक ही दिन बिल्कुल भी नहीं होगा, अलग अलग दिन होगा। ठीक है, स्किल टेस्ट आपका जिस दिन होगा उस दिन आपका मात्र सीपीटी और टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, और जो कैंडिडेट स्किल टेस्ट जो है क्वालिफाई नहीं कर पाते, ठीक है, जो डिसक्वालीफाई हो जाएंगे या जो फेल हो जाएंगे स्किल टेस्ट में और सीपीटी में कैंडिडेट्स जो डिसक्वालीफाई हो जाएंगे तो उनके अलग से लिस्ट लगेगी। उसके बाद में जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड होंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आगे चल के होगा। ठीक है, बट आपका जब स्किल टेस्ट होगा तब आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, डॉक्यूमेंट आपका अलग से होगा। ठीक है, जो कैंडिडेट स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन जो है क्वालिफाई कर जाएंगे उन्हीं का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आगे चल के होगा। ठीक है, तो आपको क्लियर है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के ऊपर भी एक कमेंट और एक आया हुआ था कि डॉक्यूमेंट क्या क्या लगने वाले हैं। ठीक है, तो आपको जो है यूट्यूब पे सर्च करना होगा, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो, आपको सर्च करना होगा KVS LDC डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। भी अगर आपने इतना भी सर्च कर दिए तो आपको जो है सबसे ऊपर में वीडियो दिख जाएगा KVS डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड। ठीक है, ये वीडियो दिख जाएगा आपको KVS डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये वीडियो आपको प्ले करना है और इसमें बताई गई जानकारी जो है आपको देखना है कि मैंने कितने डॉक्यूमेंट्स बताया हुआ। ठीक है, काफी सारी लिस्ट है, तो ये वीडियो आपको देखना होगा। अगर इसके अलावा भी अगर आपके कुछ डाउट्स होते हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में मैसेज करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और सारे कमेंट का आंसर भी मैं करता हूँ। ठीक है, इसके अलावा हमारा जो फेसबुक ग्रुप है शायद आपने अभी तक के ज्वाइन कर लिया होगा, और हमारा एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट 2018 करके, तो ये भी आपने अभी तक के डाउनलोड कर लिया होगा। आई होप सो आपको इंस्टॉल करना है और यहाँ पे दी गई सारे पीडीएफ जो है आपको जो है डाउनलोड करना है। ठीक है, 1 क्लिक पे डाउनलोड हो जाएंगे, चाहे वो एमएस वर्ड हो, एमएस पावर पॉइंट हो या एमएस एक्सेल, एमएस एक्सेस, सारे पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाएगी और काफी सारी इंपॉर्टेंट जानकारी भी आपको कंप्यूटर से रिलेटेड आपको यहाँ पे इस एंड्रॉइड एप्लीकेशन में मिल जाएगी। इसके अलावा मेरा और एक एप्लीकेशन भी है रेलवे एग्जाम प्रिपरेशन, ये भी आप डाउनलोड कर सकते हो। इन सारे एप्लीकेशन के लिंक, फेसबुक ग्रुप का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, और डॉक्यूमेंट से रिलेटेड आपके कुछ भी डाउट्स होंगे तो आप जो है ये वीडियो देख लीजिए और इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you very much guys for watching the video. Please like, share, comment and subscribe the channel for more related videos. Thank you very much.